ਤਮੰਚ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤਮਾਮ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਈ ਵੱਡੇ ਆਗੂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਤਾਂ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਵਕਤ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਭਾਜਪਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਜੋ ਕਿ ਮੰਚ ਤੋਂ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਫੇਰੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦਾ ਭਾਜਪਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਪੰਨੀਤ ਕੋਰਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪੀਐਮ ਮੋਦੀ ਆਏ ਨੇ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਪੋਲੋ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਤਿਹ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਤੇ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰ ਪਗੰਬਰਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਛੋਹ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨ ਦਾ ਮਨੂਆ ਮਾਨ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਅੱਡ ਅੱਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦੋਹਰਾ ਮਾਨ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮਨੂੰ ਇਸ ਇਹ ਜੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਇੱਥੇ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ ਮੈਂ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰੂੰਗਾ 2 ਮਿੰਟ ਚਹਿਲ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦਾ Khanna ਸਾਹਿਬ 1 ਮਿੰਟ ਮਨੂੰ ਮੈਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਉਹ ਤੁਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸਭ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮੇਰਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੰਮ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਫੋਟੋਆਂ ਨਹੀਂ ਲਵਾਈਆਂ ਆਪਣੀ ਵਡਿਆਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਲਾਸਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਬਾਲ ਦਿਵਸ ਤੇ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਉਹ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੇ ਪੰਥ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਤੇ ਪ੍ਰਸਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਓ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਨਸਾਨ ਸਭ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਨਮਾਨ ਵਧਾਇਆ ਹੈ ਅੱਜ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਛੱਡੋ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਐਮਬੈਸੀਜ਼ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਆਪ ਪਰੂ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਜੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਹੋਏ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸਰਬੰਸ ਸੁਦਾਨੀਆਂ ਵੇ ਤੇਰਾ ਕੌਣ ਦੇਊਗਾ ਦੇਣਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹਾ सारे साथियों की इजाजत न मैं हिंदी से मुखातब होऊंगा प्रधानमंत्री जी आपकी कर्म भूमि रही है पंजाब आपने पंजाब की भावनाओं को समझा इसलिए चलते हुए जब आपने अपने आप को गुरु की महिमा के अंदर डाल दिया कि कोई नाम ना जाने मेरा उसकी बदौलत आज आपके विरोधी भी ये बात मानते हैं कि आएगा तो मोदी सब बढ़ियाई तो आप आ गई ਅਕ ਅਕ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ 5-7 ਮਿੰਟ ਮਿਲੇ ਐ ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੜੇ ਗੰਭੀਰ ਐ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਮੋਦੀ ਤਾਂ ਮੋਦੀ ਜੀ ਆਪ ਸਿਰਫ ਵਰਤਮਾਨ ਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਹੀਂ ਐ आवाजें खलक के बिना पे मैं कह सकता हूं कि आप आने वाले देश के प्रधान के अगले मुख्य प्रधानमंत्री भी आप हैं इसलिए इसलिए मैं देश के नए बनने वाले प्रधानमंत्री से मुखातिब हो रहा हूं क्योंकि पंजाब जैसा आप छोड़ के गए थे साहब पंजाब आज वैसा नहीं है वो पंजाब हमने उनका पंजाब का पानी गंदला कर दिया हवा हमारे धुएं और धुएं के साथ साथ मैं समझता हूं इसमें से धुआं तो गया धुआं तो है ही है हमने हमारा धरती को जहर से भर दिया आज पंजाब के अंदर जहां भी हाथ लगाएंगे दर्द वहीं पे मिलेगा आपको पंजाब के दर्द की दास्तान बड़ी लंबी है परंतु आपके रुझान भी बहुत है मैं चंद शब्दों में जो हमारे मेन मुद्दे हैं जो कि देश की सरकारी हल कर सकती है, आपके सामने रखूंगा प्रधानमंत्री जी आज पंजाब को मदद की जरूरत है आज पंजाब एक ऐसे सशक्त लीडर को ढूंढ रहा है जो पंजाब की जिम्मे पंजाबी चे कहते पंजाबिया की फट सके आज पंजाब की फसल पंजाब की नस्ल दोनों को बचाने का आज सब समय आ गया है और ये बेनती मुझे आपसे करनी पड़ रही है क्योंकि आपने तो मैं जब फसल की बात करता हूं तो आपने पंजाब के किसान का एक एक दाना एमएसपी पे खरीदा है एक एक दाना खरीदिया गया है परंतु कुछ लोग अपने आप को स्वयंभू किसान का रूप धारण करके किसान का नेता कह के आज किसान का दर्द के ऊपर अपनी राजनीतिक रेटियां सेक रहे हैं किसान के नाम पे कई लोगों ने अपनी दुकानें चमका रखी हैं। ये वही लोग हैं साहब मैं जब उनको जब कहता हूं कि सेल्फ अपॉइंटेड लीडर्स वो लोकतंत्र के अधिकारों की तो बात करते हैं परंतु लोकतंत्र का जो क्वालिफाइंग टेस्ट है इलेक्शन में लड़ने से कतराते हैं कि उन्होंने एक दफा हाथ डाल के देखा था उन सारों की जमानतें जब तू साहब और ये जो किसान के मुद्दे हैं आज आप दर्द समझते हैं किसान का पंजाब आपने सारे देश के अंदर एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट बनाए हैं हमारा तो सारा पंजाब ही एस्पिरेशनल है साहब पंजाब के हर व्यक्ति की तो आप, आप उसे एक बढ़िया जीवन व्यतीत करने का आप दे सकते हैं ये इस सरकार से तवक्को इसलिए उठ गई कि आपने तो चाहे लिक्विड फर्टिलाइजर दिए आपने ड्रोन दिए आपने एमएसपी दी उसके बावजूद भी किसान का दर्द आज भी झलक रहा है आपने पूरे देश के अंदर 10 करोड़ से ज्यादा किसानों को किसान सम्मा, सम्मान निधि दे रहे हैं साठ हजार करोड़ रुपया सालाना किसान की जेब में वो गरीब और छोटे किसान जो कि एमएसपी से भी जिनका घर नहीं चलता उनके आपने दर्द समझा और उनके यहां आपने पैसा भेजा वो पैसा पंजाब में मिल नहीं रहा क्योंकि ये सरकार निकम्मी है ये सरकार ने अपने पास से तो क्या देना था वो भी रोक लिया करीबन लाख किसान छह हजार रूपए सालाना से वंचित हैं इस सरकार की वजह से प्रधानमंत्री जी जवान को जहां पे जवान की बात करते हैं किसान की बात करते हैं दोनों को आज मदद की जरूरत है जवान को चिट्टा लेके बैठ गया आज कांग्रेस पार्टी काले रंग से डरती है उनके एक लीडर ने कहा सैम जी बोलते हैं कि काले है, रंग वाले तो अफ्रीकन से लगते हैं परंतु पंजाब के लोग चिट्टे रंग से डरते हैं साहब चिट्टा जो ये बिक रही है उससे डरते हैं ये सरकार निकम्मी रही है साहब। सरकार के साथ साथ हमारी जो अपोजिशन जिन्हें लोगों ने अपोजिशन आवाज एक लगाम दी थी कि सरकार के ऊपर लगाम रखे वो कांग्रेस पार्टी उन्होंने घुटने टेक दिए साहब वो मिल गए पंजाब के पंजाब के नौजवान पंजाब के किसान किसी से कम नहीं आगे बढ़ के अपनी किस्मत खुद लिख सकते हैं परंतु पंजाब की बदकिस्मती रही है आपको तो पता है साहब यहाँ पास फिरोजपुर में सतलुज के किनारे फिरोज शाह मुद्द की सबराओं के अंदर जब खालसा फौज की लड़ाई हुई अंग्रेजों के साथ तब एक बात निकल के आई थी

परंतु किसान का दर्द नहीं किसान को और व्यापारी को आपस में टकराने का काम कर रहे हैं और उनके साथ चोर सिपाही के गेम खेलने वाले कांग्रेसी नेता चाहे अपने आप को कोई वो लिखते हो प्रधान का कहता है परंतु जहां पे महाराजा रंजीत सिंह की बात चलती है प्रधानमंत्री जी वहीं पे दो गद्दारों की नाम बात चाहती है और दो गद्दार थे तेज सिंह और लाल सिंह जो अंग्रेज से डर के मिल गए और यही रोल यहाँ पे कांग्रेस के नेता निभा रहे हैं ये लोग अपनी खाल बचाने के लिए पंजाब की आवाज इन्होंने गिरवी रख दी सरकार के पास में आज पंजाब की सरकार बेलगाम होकर घूम रही है आपकी तरफ वो लीडरशिप वैक्यूम अगर कोई मजबूत लीडर है कोई सख्त डिसीजन ले सकता है आतंकवाद के फिर से बात चल रही है सुप्रीम कोर्ट में अभी डेविट देके आई है सरकार कि पंजाब में आतंकवाद फिर से सिर उठा रहा है आतंकवाद सिर नहीं उठा रहा साहब सरकार अपनी नलायकी छिपा रही है और इसीलिए मैं आपको बधाई दूंगा कि आपने फैसला लिया कि बीजेपी अकेली चुनाव लड़ेगी और वो आपकी बदौलत आपकी बदौलत कि मोदी ही तो मुमकिन है अगर मोदी ऊपर प्रधानमंत्री बनते हैं तो साहब वहां की मजबूत सरकार और ये इलेक्शन तो सिर्फ ट्रायल रन है साहब जो 27 के अंदर आपके नेतृत्व में या सरकार बनाने का मन लोगों ने बना लिया कि पंजाब में स्ट्रॉन्ग लीडरशिप की जरूरत है और वो बीजेपी प्रोवाइड करेगी बीजेपी ही वो विकल्प है इसलिए मैं आपको बधाई देता हूँ और मुझे इस बात की खुशी है कि आज यहां आए हैं आप और पंजाब को आश्वासन दे जाएंगे कि हम पंजाब के ऊपर निगाह रखे हुए हैं हम लोकतंत्र की हम संविधान की कदर करते हैं परंतु अगर पानी यहां से ऊपर जाने लगा नाक से ऊपर तो सब पंजाब को हम पंजाब को हम खतरे में नहीं पड़ने देंगे ये आश्वासन आज लोग आपसे चाहते हैं मैंने समय को ज्यादा ले लिया समय चाहूंगा जय हिंद साथियों